ઇક્વિટીવાલા ડોટ કોમ દ્વારા ટાઈમ ટુ ફોક્સ ઓન સ્પિરિચ્યુઅલ વેલ્થ સેમિનારનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું ઇક્વિટીવાલા ડોટ કોમ વેલ્થથી પાઠશાળા એક ફાઇનાન્શિયલ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ કંપની છે જે વર્ષોથી ઇન્વેસ્ટમેન્ટ અને ફાઇનાન્શિયલ ક્ષેત્રે કાર્યરત છે આ સેમિનારમાં મુખ્ય વક્તા તરીકે શ્રી હિતેશ માળી જેઓ ઇક્વિટીવાલા ડોટ કોમના ફાઉન્ડર છે તેમણે આ સેમિનારમાં જણાવ્યું હતું કે આવતા પાંચ દસ વર્ષોમાં જ્યારે ભારતની ઇકોનોમી દસ ટ્રિલિયર થશે ત્યારે આપણે પ્રગતિ તો કરીશું પણ એની સાથે આપણે ઇન્વામેન્ટ ટ્રાફિક સિસ્તા નવી નોકરી માટે કૌશલ્ય વિકાસ પ્લાસ્ટિક ફ્રી ભારત ફોક્સ ઓન એન્ટરપ્રિયનશીપ પૈસાનો હેતુ વગેરે બાબતો પર પણ ધ્યાન રાખવું જોઈએ જો બાબતો વિશે જાગૃતિ આવે તો આપોઆપ આખું સમાજ જાગૃત થઈ જાય આ સેમિનારમાં અતિથિ વિશેષ તરીકે ડૉક્ટર ભાવેશ ભાટિયા મહાબળેશ્વર સ્થિત એક દ્રષ્ટિની વિકલાંગ ઉદ્યોગ સાહસિક અને સનરાઇઝ કેન્ડલ્સના સ્થાપક છે સનરાઈઝ કેન્ડલ્સ એ મીણબત્તી બનાવતી કંપની છે જે મુખ્યત્વે દ્રષ્ટિની વિકલાંગ વ્યક્તિઓ દ્વારા ચલાવવામાં આવે છે

सी आजकल हालत बंदा बाजार तो देखता है बहुत पैसा कमा रहा है बट लोगों को दो चीज़ समझ में नहीं आती और वो दो चीज़ है पर्पज ऑफ मनी एंड पर्पज ऑफ लाइफ ये दो चीज़ों को समझाने के लिए भारत देश तरक्की कर रहा है बट उसमें क्या भारत देश की और भारतीयों की जो हैबिट है वो बदल रही है जैसे हमने एक एग्जाम्पल दिया कि सालाना चार करोड़ व्हीकल इंडिया में बिक रहे हैं तो ऑटोमोबाइल बहुत तेजी में बट अगले पाँच साल में जब 25 करोड़ 20 करोड़ व्हीकल आ जाएंगे तो क्या हमारे पास ट्रैफिक की डिसिप्लिन है हमारे पास क्या वो संस्कार आ रहे हैं क्या हमारे पास अच्छी हैबिट आ रही है आज एयर कंडीशन लग रहे हैं बहुत सारे हम लोग पैकेट फूड यूज़ करते हैं तो बट तो हमें एनवायरमेंट समझ में नहीं आता है तो देश तरक्की करेगा बट हम उसमें क्या कर पाएंगे वो बहुत बड़ी समस्या है उसके ऊपर हमने आज एक प्रोग्राम का आयोजन किया था दूसरी चीज है कि आज भारत देश युवा वर्ग से है और ये युवा वर्ग में बहुत सारे जॉब क्रिएशन की जरूरत है अनएम्प्लॉयमेंट सबसे बड़ा इश्यू है स्किल लेबल को बनाना भी बहुत जरूरी है उसके लिए हमने आज एंट्रप्रिनरशिप के लिए स्किल लेबर बढ़ाने के लिए भी एक बेहतरीन इंडिया के जाने माने स्पीकर है डॉक्टर भावेश भाई भाटिया वो खुद देख नहीं सकते उनका विजन नहीं है बट ही इज वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल एंट्रप्रिनर के जिन्होंने बहुत सारे लोगों को नए नए रास्ता दिखाया साढ़े तीन सौ करोड़ की कंपनी खड़ी कर दी उनका भी हमने सेशन रखा था कि जहाँ से हमारी यूथ को समझ में आए कि आने वाले समय में जॉब के साथ एंटरप्रिनरशिप बिजनेस करना भी सीखना चाहिए हर एक जिम्मेदारी गवर्नमेंट की नहीं होती है। जिम्मेदारी कुछ हमारी भी बनती है हमें भी कुछ निभानी पड़ेगी डिसिप्लिन और फाइनली एक मैसेज था कि स्लोली स्लोली हमें कुछ देना पड़ेगा पावर ऑफ गिविंग सिर्फ सोसाइटी में अमुक लोग बहुत पैसे वाले बन गए अमुक लोगों के पास बहुत कम पैसा है आप बरोदा की अगर बात करो तो बरोडा से सिर्फ दस किलोमीटर दूर जाओगे आपको समझ में आएगा पैसे का कितना बड़ा प्रॉब्लम है वो बच्चों को पढ़ाना उनकी मेडिकल चीज़ों को देखना तो पावर ऑफ गिविंग का भी आज हमने अच्छा सा मैसेज दिया है थैंक यू फॉर योर मीडिया सपोर्ट ऑल्सो कि ये अच्छी चीज़ को आप बहुत बेहतरीन तरह से स्प्रेड कर रहे हो थैंक यू वेरी मच